वेरी गुड इवनिंग एवरी वन. माई नेम इज शुभम सिंघानिया एंड आई एम योर मेंटर फॉर यू जी सी नेट पेपर वन पेपर टू कॉमर्स एंड मैनेजमेंट. एंड टूडे वी हैव अ वेरी स्पेशल गेस्ट विद अस. शी इज मिस नेहा रजा हु हैज क्वालिफाइड यू जी सी नेट इन मैनेजमेंट. नाउ बिफोर आई स्टार्ट अ फॉर्मल इंटरव्यू विद हर आई वुड लाइक टू टेल ऑल आर व्यूअर्स दैट शी इज अ वेरी वर्सेटाइल कैंडिडेट इन टर्म्स ऑफ शी डिड हर इंजीनियरिंग फर्स्ट. Then she became a personality development mentor. Then finally she did her MBA in management. Then finally she has also worked as a marketing research associate. And now she has qualified her UGC NET in management. So जो उनकी challenges रहे हैं, जो उनके experience रहे हैं, उससे आपको बहुत inspiration मिलने वाली है. And it is going to be a very like heartwarming session listening to her. So I welcome you, Neha, from the whole team of Anuj Jindal, and heartiest congratulations on achieving this benchmark of clearing UGC NET in management. Thank you so much, sir. And thank you for giving me such a lovely opportunity. Neha, I'm sure that mere introduction ke baad, a lot of students would want to know that what all courses or what all educational qualification you have pursued before qualifying this prestigious exam of UGC NET. So actually, I have completed my engineering in electronics and communication in 2014. And after that, I started working in corporate field for around 1.5 years. I worked there and then I realized ki something is not working. Kuch monotonous tha, thoda sa boredom sa aa raha hai. So I quit my job and started working as a personality development teacher in a convent school. I worked there for around 1 year. Then I felt like ki it's like ki abhi jo hai, you are not qualified enough for a teacher. And that's why I decided ki why not go for a professional degree in teaching. So I discussed with some few mentors, some of my seniors, what to do. They suggested me ki you can go for B.Ed, you can go for PhD. And I have full trust on my capabilities. And I felt like ki kyun nahi net ke liye taiyari ki jaye. Jab hai to agar mujhe lagta hai ki main kar sakti hu, main PhD ke liye, main as a lecturer I can work. So I'll go for PhD. So that's why fir thoda sa ye aaya ki ab area of interest find out karna hai. तो हम लोग के इंजीनियरिंग में हर सेमेस्टर में एक मैनेजमेंट सब्जेक्ट होता था. सो और मेरे क्लास में सबसे हाईएस्ट मार्क्स आते थे उसमें हमेशा. तो मुझे लगा कि मैनेजमेंट इज व्हाट आई कैन डू वेरी वेल. उसके सब्जेक्ट्स को थोड़ा सा स्टडी करा, थोड़ा सा आइडिया लिया जो मेरे जानने वाले हैं जिन लोगों ने एमबीए किया है. एंड देन आई डिसाइडेड व्हाई नॉट गो फॉर एन एमबीए. आई डिड माय एमबीए फ्रॉम जामिया मिलिया. आई कंप्लीटेड इट इन 2019. And then I started preparation for NET. In June 2019, I gave my first attempt. But at that time, I was working as a marketing research associate. I was based from my college. So, मुझे लगता है कि उस time तो ये था कि शायद NET जो है मैं उसके साथ साथ कर लूँगी job के साथ साथ. But ऐसा नहीं हो पाया. तो फिर बस वो मेरा first attempt था. Then this is my second attempt. I was not able to give my December 2019 attempt. Okay, Neha, I don't think so that is going to make any difference, because finally today you are standing in front of us qualifying UGC NET in management, and wo bhi itne acche background se in terms of educational qualification, in terms of experience. I'm sure ki when you're going to be a teacher, which you're going to be very soon, to aapka jo ye sara experience hai ye aapke students ko bahut zyada help karne wala hai. So kudos to that. Yes. And now that brings me to the next question ki when was the actual time, when did you start your preparation, what was the month and kis tarike se aapne apni preparation ko start kiya? So jab maine enroll kiya tha for MBA program ke liye to tab bhi maine decide kiya tha ki net to dena hi hai, but ye tha ki us time koi guidance nahi thi properly. पता नहीं था कि क्या सही से सब्जेक्ट में आता है. जो क्लास में पढ़ाया जा रहा था वही मैं उसी के नोट्स बनाती थी. तो 2019 वाला अटेम्प्ट जो है उसी के बेस पे मैंने दिया था. बट मुझे रियलाइज हुआ कि शायद वो अटेम्प्ट मेरा सक्सेसफुल नहीं रहा बिकॉज प्रॉपर गाइडेंस की कहीं ना कहीं कमी थी. डिसम्बर में मेरी शादी थी तो शादी फिक्स हो गई, वो अटेम्प्ट मैं इस वजह से दे नहीं पाई. एंड आई मेक श्योर कि मुझे जून 2019 का अटेम्प्ट देना है. एंड आई टोल्ड माई हस्बैंड कि आई वॉन्ट सम टाइम फॉर माई प्रिपरेशन. सो ही अश्योर्ड मी कि यू विल गेट इनफ टाइम. And December or January तो नहीं, लेकिन Feb से I started looking for some courses on YouTube channel, YouTube videos I started looking for. और बहुत सारी videos मिलती थी, काफी lengthy होती थी, कुछ समझ में नहीं आती थी. Then I found your videos on YouTube channel.
और तब आई डिसाइडेड कि नहीं ये तो बिल्कुल मुझे लग रहा है समझ में आने वाली वीडियोस हैं, कि बहुत थोड़ी मतलब छोटे टाइम की होती थी बट इतना कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी उस थोड़े से टाइम में मिल जाता था, क्योंकि किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो एक एक घंटा बैठ करके वीडियोस पे देखे या सब उसको समझे, तो वो बहुत थोड़े से में और बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटीज हो जाती थी। तो मैंने उसी दिन फिर फैब से एनरोल कर लिया अनुजिंदर कोर्स के लिए, आई स्टार्टेड प्रिपरेशन राइट नेहा, तो मैं देख पा रहा हूँ कि आपका स्टार्टिंग से जो फोकस रहा है दैट हैज बीन कंसेप्चुअल क्लैरिटी, एंड आई थिंक वो बहुत ज्यादा जरूरी है बिकॉज द क्वेश्चंस दैट आर कमिंग नाउअडेज आर वेरी एनालिटिकल, डायरेक्ट फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं, सो अनटिल एंड अनलेस यू हैव अ कंसेप्चुअल क्लैरिटी यू विल नॉट बी एबल टू एस दिस एग्जाम। डेफिनेटली डेफिनेटली नॉट, आई डोंट थिंक सो, कि जो लोग सोच रहे हैं कि शायद ऐसे ही मतलब पढ़ करके हो जाएगा नेट, तो नहीं, क्योंकि आजकल जो क्वेश्चन है वो बहुत लेंथी हैं, क्वेश्चन के अंदर ही जो उसके ऑप्शन होते हैं वो ही अपने आप में बहुत लेंथी होते हैं, आपको उनको समझने में ही टाइम लगता है। तो अगर आपके पास कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं है, आप एनालाइज ही नहीं कर पा रहे हो कि व्हाट दे आर एक्चुअली आस्किंग, सो यू नॉट एबल टू आंसर द क्वेश्चन। सो बहुत जरूरी है कि आपको कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी होनी चाहिए। राइट राइट, सो नेहा दैट ब्रिंग्स मी टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, कि जो पेपर वन एंड पेपर टू आपने प्रिपेयर किया है, व्हाट आर द स्पेसिफिक स्टडी मटेरियल जो आपने रेफर किया था, उसके बारे में प्लीज हमारे स्टूडेंट्स को बताइए। सर जब तक MBA कर रहे थे तब तक मेरी आदत थी कि मैं सारी बुक्स खरीदती थी और बुक्स से पढ़ाई करती थी और अपने नोट्स बनाती थी, और मैंने 2019 दिसंबर वाला अटेम्प्ट भी उन्हीं पे पूरी तरीके से ट्रस्ट करके दे दिया था, बट वो नहीं हो पाया, क्योंकि ऐसा नहीं है, आपको बहुत स्पेसिफिक होना पड़ता है, आपको पता होना चाहिए, और उस टाइम पे गाइडेंस नहीं थी। जब मैंने कोर्स के लिए एनरोल किया तो आई फाउंड कि जो टीचर्स हैं वो बहुत अच्छे से गाइड कर रहे हैं स्टूडेंट्स को कि इसका वेटेज ज्यादा है तो उस पर ज्यादा फोकस करो, हो सकता है कि ये वाला एक टाइम को आप मतलब छोड़ नहीं सकते हो लेकिन फिर भी उसको बाद में देख लेना, तो ये चीजें बताना बहुत जरूरी होता है, चीजें पता होना बहुत जरूरी होता है। तो ये चीजें मुझे गाइडेंस मिली अनुजिंदर कोर्स में एनरोल करने के बाद कि ठीक है ये इंपॉर्टेंट है, पहले मैं इसको स्टडी कर लेती हूँ फिर इसको बाद में। जैसे शुरू में मैंने पूछा भी था कि फाइनेंस वाला मेरा इतना नहीं था कि फाइनेंस और अकाउंटिंग्स का, तो आपने बोला कि पहले जो सब्जेक्ट्स पे ज्यादा अच्छा कमांड है जो गाइडेंस है वो बहुत जरूरी है बिकॉज द सिलेबस इज वेरी वास्ट, जब आपके पास बहुत ज्यादा सिलेबस है तो कई बार आपको समझ में नहीं आता कि क्या चीज पहले कवर करनी चाहिए, किसको ज्यादा इंपॉर्टेंस देनी चाहिए, तो एटलीस्ट एक थोड़ा सा गाइडेंस मिल जाए अगर, देन यू कैन वर्क हार्ड एंड यू कैन मूव इन द राइट डायरेक्शन, आई थिंक दैट हेल्प यू अ लॉट। एंड इन माई केस मेरे को टोटली गाइडेंस आपसे ही मिली है, क्योंकि जो भी आप बताते थे उस पे कोर्स में कि ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कि ऐसे पास्ट ईयर्स में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो आई कम्प्लीटली रिलाइड ऑन स्टडी मटीरियल प्रोवाइडेड बाय द अनुजिंदर कोर्स एंड द लाइव सेशन दैट हैज बीन टेकन बाय यू। Now, I think I feel privileged because like we are able to help so many students, and especially students jo apna itna time dedicate karte hain, because I understand that after getting married there must be a lot of other responsibilities as well, so uske sath aapne itni dedicatedly and consistently padhai kari hai, so heartiest congratulations to you on that. Thank you so much sir. Now that brings me to the next question, ki क्योंकि अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी आ गई होंगी, लाइक यू टोल्ड दैट यू गॉट मैरिड इन दिसंबर 2019, सो व्हाट वाज योर डेली रूटीन, किस तरीके से आप टाइम मैनेज करती थी, कितना टाइम डिवोट करती थी, इसके बारे में कुछ बताइए। सर मैरिज के बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी तो डेफिनेटली बढ़ गई थी बहुत ज्यादा, आपके पास नाउ यू हैव टू टेक केयर एवरीथिंग, हाउस, योर हस्बैंड, योर इन-लॉज, सबके बीच में आपको बैलेंस भी बनाना है, तो आई ट्राइड कि समहाउ कि हम लोग थोड़ा बहुत टाइम अपना स्टडी का मैं रेगुलर निकालूं, मतलब एक कंसिस्टेंसी बना के रखो अपनी स्टडी में। तो मैं रोज आना कोशिश करती थी, कि हम लोग ने एक टाइम बनाया था, मेरे हस्बैंड भी बहुत सपोर्टिव है, तो हम लोग मॉर्निंग 9 AM तक अपना सारा वर्क कंप्लीट कर लेते थे, कि जो भी हमें करना है, मेरे को खाना वगैरह बनाना होता तो वो भी मैं 9 बजे तक कंप्लीट कर लेती थी, एंड देन वी हैव अ फुल डे कि अब हम पढ़ाई कर सकते हैं और अपनी और भी जो हमें एक्टिविटीज करनी है वी कैन डू दैट। सो दिस इज व्हाट आई माय रेगुलर रूटीन इज लाइक दैट। कोरोना की वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आई, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हम लोग को फेस करनी पड़ी कोविड के बाद, क्योंकि ये हुआ था कि मेरे इन-लॉज भी स्टक हो गए थे जहाँ पे हम लोग रह रहे, सब लोग वहीं पे फंस गए थे, तो सब पूरी फैमिली को भी देखना था उस टाइम पे। हम लोग को every 2 months we have to visit to our in-laws,
क्योंकि दे आर वेरी ओल्ड एंड वी हैव टू टेक केयर ऑफ देम एज वेल. सो एक 15 डेज का ड्यूरेशन होता था जो मेरा ब्रेक हो जाता था एक तरीके से. तो मैं सोचती थी वो मेरा रिफ्रेशमेंट टाइम है, आई टेक इट लाइक दैट. और बस वन थिंग आई कीप कॉन्स्टेंट इज वॉचिंग द लाइव सेशन बाई यू एंड कॉन्स्टेंटली चेकिंग माई टेलीग्राम पर. उससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता था कि कितने एक्टिव सारे मतलब जो फेलो एस्पिरेंट्स हैं कितने एक्टिव हैं, वो लोग देखो कितने अच्छे से स्टडी कर रहे हैं, आई ऑल्सो हैव टू डू. तो जब मैं 15 डेज बाद वापस आती थी घर पे तो दुगनी एनर्जी के साथ गेट बैक टू माय स्टडीज अगेन. सो इट हेल्प्स मी अ लॉट. नेहा, व्हाट आई कैन फील व्हाइल हैविंग अ कन्वर्सेशन विद यू कि जो आपकी पॉजिटिविटी है, बिकॉज व्हाट आई नोटिस्ड व्हाइल हैविंग अ इंटरेक्शन विद यू एज वेल एज विद अदर स्टूडेंट्स कि काफी सारे स्टूडेंट थे जो कोविड के पैंडेमिक के टाइम पे दे गॉट डीमोटिवेटेड एंड जिसकी वजह से उन्होंने एक दो महीने बिल्कुल पढ़ना छोड़ दिया था कि पता नहीं कब एग्जाम होगा, किस तरीके से तैयार करें. बट आई थिंक द बेस्ट पार्ट अबाउट यू इज दैट यू केप्ट दैट पॉजिटिविटी इन यू एंड आपने उस ब्रेक को भी यूटिलाइज किया कि अगर आप 15 डेज के लिए बिजी भी थे फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी में तो भी आप एटलीस्ट लाइव सेशंस नहीं छोड़ते थे. तो आई थिंक वो आई केप कॉन्स्टेंट कि नहीं कैसे भी अगर मैं इवन कुकिंग कर रही हूँ समटाइम्स व्हाट आई डू ईयरफोन्स लगा लेती थी और फोन अपने पॉकेट में रख करके कुकिंग करते करते आई लिसन योर वीडियोस कि एटलीस्ट वो मुझे सुनना है, वो जरूरी है अभी. तो दैट्स व्हाट आई डिड. Yeah, I think you are setting a lot of benchmarks and you are setting a lot of examples and आपकी strategy से काफी ज्यादा working women's को काफी ideas भी मिल रहे हैं कि किस तरीके से वो online course का utilization कर सकते हैं. Definitely, I think so. It will be helpful for many working women as well as married women who are current trying to prepare for some competitive exams. Absolutely, absolutely. Neha, now that brings me to the next question ki, हर स्टूडेंट को अपनी स्टूडेंट लाइफ के अंदर वाइल प्रिपेयरिंग कुछ चैलेंजेस आते हैं. कुछ स्टूडेंट्स को पेपर वन में चैलेंज आता है, कुछ स्टूडेंट्स को पेपर टू में चैलेंज आता है, कुछ स्टूडेंट्स को कुछ टाइम इश्यूज रहते हैं. सो व्हाट हैज बीन योर चैलेंज, स्पेसिफिक चैलेंजेस एंड हाउ हैव यू टैकल्ड देम? सो पेपर वन तो मैं आई थिंक क्योंकि माय पेपर वन वाज गुड क्योंकि वो इसलिए अच्छा था, मैं हमेशा से मुझे लॉजिकल रीजनिंग वगैरह करने का बहुत मतलब मैं करती रहती थी कंटिन्यूअसली, तो मुझे लगता है कि वो बहुत अच्छा है. उसके टच में रहती थी हमेशा, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी भी करी है कभी कभी ऐसे ही कि चलो देना है तो अपने आप रीजनिंग ये सब कुछ. बट पेपर टू क्योंकि मेरा फाइनेंस बैकग्राउंड नहीं था, मेरा कॉमर्स बैकग्राउंड नहीं था, तो वहां पे मुझे लगता था थोड़ा सा कि शायद प्रॉब्लम हो जाएगी, नहीं कर पाऊंगी. तो उसकी वजह से मुझे जो भी आप लाइव सेशन में फाइनेंस की, अकाउंटिंग की, कॉमर्स की, जो उससे रिलेटेड जो भी सब्जेक्ट्स की आपने वीडियोस जो भी लाइव बनाई थी वो मैं रेगुलरली पूरी वीडियोस बैठ करके उस पे जो भी क्वेश्चंस आपने पूछे, जो भी क्वेश्चंस आप हमने डिस्कस करे उस टाइम पे, उनको मैंने जरूर अच्छे से किया, बहुत अच्छे से किया. फिर साथ में जो स्टडी मटेरियल में जो सब्जेक्ट जो उसपे मॉड्यूल्स हैं उनको अच्छे से स्टडी करी, तो उसने मुझे बहुत हेल्प करी. एंड वन थिंग दैट इज मॉक टेस्ट, उसने मुझे बहुत हेल्प किया है. आप कहते जैसे टाइम कंस्ट्रेंट वाली बात है कि इतने लेंथी क्वेश्चंस आ रहे हैं कि स्टूडेंट्स को ज्यादातर यही प्रॉब्लम हो रही है कि क्वेश्चंस को कैसे हैंडल करें. तो मेरे साथ क्या होता था, 1.5 आवर स्टार्टिंग का जो एग्जाम टाइम का होता था वो बहुत फोकस्ड रहता है और लास्ट का जो 1.5 आवर होता है कहीं ना कहीं थोड़ा सा फोकस कम हो जाता है. तो वो मॉक टेस्ट से मुझे बहुत हेल्प मिली क्योंकि मॉक टेस्ट में क्या होता था कि आपको प्रैक्टिस हो जाती है कैसे 3 आवर्स लगातार कंप्यूटर के सामने बैठना है आपको, तो दैट हेल्प्स मी अलॉट. दूसरी बात, क्वेश्चंस बहुत ट्विस्टेड आ रहे हैं, बहुत ट्रिकी क्वेश्चंस आ रहे हैं और उस वो जो आपके लाइव सेशंस होते थे उसने मुझे बहुत हेल्प करी. समटाइम्स व्हाट हैपन कि आप वही क्वेश्चन जो कि पास्ट ईयर्स आए हैं उसको आपने ट्विस्टेड करके अपनी वीडियोस में पूछा है और हम लोग आंसर कर रहे हैं उसी उन्हीं पास्ट ईयर क्वेश्चंस के बेसिस पे, तो वो बहुत हेल्प करता है. पता चलता था कि हमारा आंसर गलत होता था बिकॉज क्वेश्चन ट्विस्टेड है. तो बहुत हेल्पफुल रहा ये सब चीजें मेरे को प्रिपरेशन करने में. नेहा, आई थिंक कि आपने बहुत डेडिकेटेडली, देखिए हम तो सबको बताते हैं बट यू हैव एक्चुअली फॉलोड ईच एंड एवरीथिंग दैट हैज बीन टोल्ड टू यू एंड वो एक बहुत ही अच्छे स्टूडेंट की पहचान है. सो आई वुड जस्ट से हार्डेस्ट कांग्रेचुलेशन एंड जस्ट कीप दैट स्पिरिट. नाउ नेहा, दैट ब्रिंग्स मी टू द नेक्स्ट क्वेश्चन कि क्या ऐसा है कि सिर्फ पास्ट ईयर लगा के चले जाने से एग्जाम क्रैक हो जाता है, बिकॉज दिस इज वॉज योर सेकेंड अटेम्प्ट. सो हाउ हैज बीन योर एक्सपीरियंस, आपको क्या लगता है इस बारे में? आई थिंक कि जो 2019 जून वाला मेरा अटेम्प्ट था
वो मैंने पूरी तरीके से पास्ट ईयर पेपर्स पे ही रिलाई करके दिया था और वो मैं नहीं क्रैक कर पाई थी। रीजन यही रहा क्योंकि गाइडेंस नहीं थी प्रॉपरली। और देख सीधी सी बात है कि जो पास्ट ईयर क्वेश्चंस आ चुके हैं वो ऑब्वियसली कि फ्यूचर में नहीं पूछे जाएंगे, तो ये हमें पता होना चाहिए कि वो अगर पूछे भी जाएंगे तो ट्विस्टेड पूछे जाएंगे, किसी और तरीके से पूछे जाएंगे। तो आप पास्ट ईयर पेपर्स पे कम्प्लीटली रिलाई करके मुझे नहीं लगता कि ये जो एग्जाम है क्रैक कर सकते हैं। और साथ में गाइडेंस की बहुत ज्यादा जरूरत है, जो कि हर किसी को मुझे लगता है कि इस टाइम पे जब आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और आपको नहीं पता है कि किस चीज को कितना इंपॉर्टेंस देनी है, कौन सा चीज पहले कवर करनी है, तो वो चीज मुझे बहुत हेल्पफुल लगा क्योंकि मैंने कोर्स में एनरोल कर लिया था, तो इट हेल्प्स मी अ लॉट। राइट, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप नेहा कि जब क्वेश्चंस रिपीट ही नहीं हो रहे सो द इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट दैट यू नीड टू फोकस इज कंसेप्चुअल क्लैरिटी। क्वेश्चंस आर नॉट गोइंग टू हेल्प यू, कंसेप्चुअल क्लैरिटी से आपकी हेल्प होने वाली है। राइट नेहा, अब हमने बहुत बात कर ली स्ट्रेटजी के बारे में, नेट के बारे में बहुत बात कर ली। नाउ आई वांट टू नो समथिंग स्पेसिफिक अबाउट योर पर्सनालिटी एंड योर पर्सनल एक्सपीरियंस की व्हाट आर योर प्लान्स नाउ। अब यूजीसी नेट एंड मैनेजमेंट भी क्लियर हो गया है, सो डू यू वांट टू गेट इनटू टीचिंग इमीडिएटली या फिर यू वांटेड टू गेट इनटू रिसर्च एंड पीएचडी? सो बिकॉज आई एम नॉट श्योर अबाउट माई टॉपिक फॉर पीएचडी till now, so I'm looking for some good topics. I want to do PhD in artificial intelligence and marketing, and I'm trying to find out some research papers related to that so that I can go through all those research papers and understand what is the current situation of AI in marketing and what are the future coming into the same marketing field of artificial intelligence. So abhi bilkul bhi mera topic clear nahi hai, to jab tak mujhe bilkul clear nahi ho jayega ki ye टॉपिक मुझे अपना आगे पीएचडी के लिए लेना है, क्योंकि उस पर फिर आपका बाकी पूरा एंटायर स्टडी आपकी उस पर ही डिपेंड करेगी। तो जब तक मेरे को क्लियर नहीं होता है तब तक तो अभी नहीं अप्लाई करूंगी पीएचडी के लिए। आई एम लुकिंग फॉर टीचिंग, और उसके लिए मैं अपने अभी से जो मेरा मार्केटिंग सब्जेक्ट है उसको खूब अच्छे से स्टडी कर रही हूँ। केस स्टडीज जो है पास्ट ईयर की, जो भी केस स्टडीज मैंने अपने एमबीए में पढ़ी उनको फिर से एक बार गो थ्रू कर रही हूँ, सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड की व्हाट इज गोइंग ऑन हर चीज को, जो न्यू अपडेट्स आ रही है मार्केटिंग में, लाइक इज ग्रीन मार्केटिंग को डिस्कस किया गया है तो उस पर भी रिसर्च पेपर्स है काफी सारे, उनको स्टडी कर रही हूँ। सो दिस इज व्हाट आई एम प्रिपेयरिंग एंड आई डेफिनेटली वॉन्ट टू गो फॉर टीचिंग। I think Neha, you have a very systematic approach towards moving ahead in your career. तो जिस तरीके से मैं स्टूडेंट्स को देखता हूँ दैट इवन इफ दे आर नॉट श्योर अबाउट द टॉपिक कि पीएचडी में करना क्या है, क्यों करना है, दे जस्ट वांट टू रश इनटू पीएचडी की कहीं भी एडमिशन मिल जाए, बट आपकी ये अप्रोच नहीं है। यू वांट टू फर्स्ट एक्सप्लोर, अपने इंटरेस्ट को देखना चाहती हैं, यू वांट टू बी डेड श्योर ऑफ योर टॉपिक एंड देन यू वांट टू गेट इनटू पीएचडी। सो आई थिंक योर अप्रोच इज वेरी सिस्टमैटिक एंड इट इज डेफिनेटली गोइंग टू हेल्प यू इन द लॉन्ग रन। थैंक यू सर, थैंक यू। Now, Neha, that brings me to the last question for our interview session, ki aapke personal experience ke basis pe, aapke challenges ke basis pe, what are some of the advices that you would like to give to our future aspirants to June 2021 mein NET ka exam likhne wale hain? Okay, one thing I want to say ki wo pat kya patik kushalta kya, jis pat pe bikhre shul na ho, navik ki dhairya kushalta kya, jab dharaen pratikool na ho. To agar aapko pata hai ki चैलेंजेस तो आने ही है, वो हर किसी के सामने आते हैं, लेकिन अपनी कैपेबिलिटीज को कभी अंडर एस्टिमेट नहीं करें। ऑलवेज बिलीव एंड ट्रस्ट ऑन योर कैपेबिलिटीज। आपने अगर डिसाइड किया है कि मैं ये कर सकता हूँ या कर सकती हूँ एग्जाम क्लियर, तो आप कर सकते हो, दैट्स व्हाई आप उसमें तैयारी करने के लिए आए हो। तो और दूसरी बात, बहुत प्लान और बहुत डिसिप्लिन रहें अपनी स्टडी के लिए, अपनी प्रिपरेशन के लिए, टाइम टेबल बनाएं, उसको फॉलो करें, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी पे स्पेशली ध्यान दें कि क्योंकि आजकल जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो बहुत लेंथी हैं, बहुत ज्यादा उसमें रीजनिंग अजर्शंस टाइप क्वेश्चन मतलब पूछे जा रहे हैं, और उनके जो ऑप्शंस होते हैं वो भी अपने आप में काफी लेंथी होते हैं। तो आपको समझने की जरूरत है कि कॉन्सेप्ट्स पे बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं, तो उनको ज्यादा अच्छे से अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करें। दिस इज व्हाट माय पर्सनल सजेशन फॉर ऑल द फ्यूचर एस्पिरेंट्स फॉर यूजीसी नेट। I think Neha, you have summed everything very beautifully. I don't need to add anything. And I'm pretty sure ki you're going to be a wonderful teacher because the way you explain things, the way you highlight the keywords, I think that is going to be very helpful to all your future students. So heartiest congratulations once again. And thank you so much. Coming up from your side. Thank you so much. Yeah. And thank you so much for finding time out of your busy schedule and joining us on our channel. Thank you once again from the whole team of Anu Jindal. Thank you, sir. Thank you so much. Yeah.